السلام عليكم. وعدارية دي؟ دي وعدارية؟ اچھا جی آ رہے چلیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا جی ہم پچھلی کلاس میں پڑھ رہے تھے ریگارڈنگ ایکسیلریٹر اور ایکسیلریٹر کا کی ڈسکشن ہماری چل رہی تھی اور اس میں ہم نے ڈسکس کیا تھا اپنے ٹیبل کو نیٹ انویسٹمنٹ اور گراس انویسٹمنٹ کی جو ڈسکشن تھی اس کو ہم نے دیکھا تھا. کلیئر ہے جی؟ یہاں تک کوئی ایشو تو نہیں ہے؟ کلیئر ہے. اچھا دوسرا یہ نیچے ایک ٹیبل اور دیا انہوں نے دکھانے کے لیے کہ جناب ہماری جو پرسنٹیج چینج ان انکم اور پرسنٹیج چینج جو ہم انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ ایکسیلریٹر میں بھی ہم نے یہ دیکھا تھا کہ لیکن آپ کی انویسٹمنٹ کے اندر بہت زیادہ چینج چاہیے تھا, آپ کو ریلیٹیولی بہت زیادہ چینج اس کے چاہیے ہوتا ہے, تو وہی یہاں پہ ہمیں دکھا رہے ہیں. اسی ٹیبل سے جو ہمارا اوپر والا ٹیبل تھا ادھر سے ہی فیکٹس دیے ہیں اور یہاں پہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ جناب ایئر ون کے اندر آپ کی انکریز ان انکم کتنی تھی؟ 0%, اور گراس انویسٹمنٹ میں آپ کو 10% 10 روپے کا اضافہ کرنا پڑا تھا. ایئر ٹو میں انکریز انکم کتنی ہے؟ 20%, 100 سے 120 پہ چلی گئی, اور گراس انویسٹمنٹ میں انکریز کتنی ہے؟ 400%. تو آپ کو صرف 20% انکم بڑھانے کے لیے انویسٹمنٹ میں 400% کا اضافہ کرنا پڑا تھا. نیشنل انویسٹمنٹ فار دیٹ ایئر, اسپیسیفکلی فار دیٹ ایئر اس کے لیے, اور اسی طریقے کے ساتھ پھر 16% اور 14% اس کے اگینسٹ آپ کی, جب بہت زیادہ اضافہ نہیں کرنا پڑا, 16% ہی مینٹین کیا تو آپ کو زیادہ اضافہ نہیں کرنا پڑا, اور جب آپ کا نیشنل انکم میں کوئی اضافہ نہیں ہوا دوبارہ 0 پہ آگے, تو نیشنل جو آپ کی انویسٹمنٹ ہے اس میں بہت زیادہ ویریشن آئی اور -70.4% آپ کو ڈیکریز نظر آئی انویسٹمنٹ کی اس سال کے لیے. یہاں پہ یہی باتیں ہیں. دس شوز دیٹ ہاؤ وین آؤٹ پٹ از انکریزنگ دی لیول آف گراس انویسٹمنٹ جمپس اپ ڈرامیٹیکلی. آن دی فلپ سائڈ, یعنی کہ جب آؤٹ پٹ بگنس ٹو ڈراپ دین وی سی اے شارپ شارپ ڈیکریز ان دی لیول آف انویسٹمنٹ. دس از وائی اٹ از کال دی ایکسیلریٹر افیکٹ. اے چینج ان آؤٹ پٹ ایکسیلریٹ دی چینج انویسٹمنٹ, اور یہ ایک ڈیٹا انہوں نے بتایا بٹوین جی ڈی پی اینڈ کیپٹل انویسٹمنٹ. ضرورت کوئی نہیں ہے آپ کو دیکھنے کی, لیکن انہوں نے صرف جی ڈی پی اور کیپٹل انویسٹمنٹ سے ریلیٹڈ ایک ڈیٹا بتایا کہ آپ کو کسی ایک کنٹری کا لیا, یونائٹڈ کنگڈم کا, یو کے کا, ریئل جی ڈی پی اور کیپٹل انویسٹمنٹ. جی ڈی پی میں گروتھ تھوڑی سی ہوئی, کیپٹل انویسٹمنٹ ادھر جی ڈی پی نیچے آنی شروع ہوئی, کیپٹل انویسٹمنٹ نیچے آنی شروع ہو گئی, جی ڈی پی دوبارہ اوپر جانی شروع ہوئی آپ کے ایکسیلریٹر پرنسپل کی وجہ سے, آپ کی کیپٹل انویسٹمنٹ میں اضافہ ہوا, اور پھر جی ڈی پی سٹیم دوبارہ سے نیچے آئی کیپٹل. تو انویسٹمنٹ اور آپ کا جو نیشنل انکم ہے اس میں دیکھیں کتنی ویریشن, تیز ویریشن ہے ڈیو ٹو ایکسیلریٹر پرنسپل. ایکسیلریٹر پرنسپل کی وجہ سے ہے. اس کی لمیٹیشنز بھی ہیں جی. ہاں جی, ایکسیلریٹر پرنسپل کی ہم نے اسمپشنز تو پڑھ لی تھی, لمیٹیشنز. لمیٹیشنز کیا ہیں؟ ٹائم لیگ ایڈجسٹمنٹ, کہ جناب آپ کے دیز کاسٹ میں بھی بزنس کاسٹ ڈیو ٹو انسٹالیشن آف نیو مشینری, دی ایڈجسٹ لیول آف کیپٹل اسٹاک آر ناٹ کنسیڈرڈ ان دی سمپل ماڈل, ٹائم اینڈ ریسورسز ٹو ایڈجسٹ. یہ چیزیں ہم نے یہاں پہ نہیں دیکھی, لیکن
जब नेशनल इनकम बढ़ाने लगते हैं तो आपको जितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए क्या वो उतनी इन्वेस्टमेंट आपके पास है, जितनी आपको रिसोर्सेज चाहिए क्या आपके पास रिसोर्सेज हैं, अगर नहीं है तो फिर हम शायद नहीं कर सकेंगे। ऑप्टिमम लेवल ऑफ कैपिटल ट्रांसफर में रीच दिस पॉइंट स्मूथली रादर देन जंप इन बिटवीन। और स्पेयर कैपेसिटी वो जो हमारी पहले मल्टीप्लायर मॉडल के अंदर भी डिस्कशन थी कि स्पेयर कैपेसिटी होनी जरूरी है। आपने कहा कि नेशनल इनकम हम बढ़ाना चाहते हैं तो बढ़ा ही नहीं सकते, आपकी पहले ही फुल यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज मौजूद है, तो आप ऑप्टिमम लेवल पे पहले से मौजूद हैं, आप नेशनल इनकम में इजाफा नहीं कर सकेंगे। और अगर आपके पास पहले से स्पेयर कैपेसिटी मौजूद है तो फिर आपको इन्वेस्टमेंट में इजाफे की जरूरत नहीं रहेगी। फॉर एग्जाम्पल, एक कंपनी है जिसकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी 10 लाख यूनिट है, अभी 1 लाख यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहा है, नेशनल इनकम में इजाफा करता है, वो कहता है मैं अब 2 लाख यूनिट्स प्रोड्यूस करूंगा, तो उसकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी ही 10 लाख यूनिट है, तो उसको मजीद कैपिटल इन्वेस्टमेंट की जरूरत ही नहीं होगी। इसलिए स्पेयर कैपेसिटी होगी, स्पेयर कैपेसिटी विद इन द फर्म, विच मीन डज नॉट नीड टू इंक्रीज द नेट इन्वेस्टमेंट बाय सच ए लार्ज अमाउंट, इट्स एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज कुड मैनेज। तो ये दो लिमिटेशन है एक्सेलरेटर प्रिंसिपल की, कि एक एडजस्टमेंट और टाइम लैग कॉस्ट के दरमियान में आएगा, जिसकी वजह से शायद हम इतनी तेजी के साथ इन्वेस्टमेंट की फिगर्स के अंदर वेरिएशंस ना देखें, और एक अगर स्पेयर कैपेसिटी मौजूद है तो आपकी बढ़ाने के लिए, आउटपुट बढ़ाने के लिए शायद आपको मजीद इन्वेस्टमेंट की जरूरत ना हो। इंटरेक्शन बिटवीन मल्टीप्लायर एंड एक्सेलरेटर, हमने क्या देखा अभी तक? मल्टीप्लायर देखा, मल्टीप्लायर के अंदर हमने डिस्कशन की कि जनाब ये जो मल्टीप्लायर भाईजान है ना, इसके जरिए से हमें हमारी जो थोड़ी सी हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो नेशनल इनकम के अंदर इजाफा हो जाता है, ऐसे ही देखा था ना। अब हम देखना चाह रहे हैं इंटरेक्शन बिटवीन एक्सीलरेटर एंड मल्टीप्लायर। एक्सीलरेटर एंड मल्टीप्लायर, एक्सीलरेटर में क्या था जी? अभी हमने पढ़ा चेंज इन इन्वेस्टमेंट इज बीटा टाइम चेंज इन इनकम, और मल्टीप्लायर में क्या था? चेंज इन इनकम इज इक्वल टू के टाइम्स चेंज इन इन्वेस्टमेंट। याद है तुम्हें? याद हो कि ना याद हो? तो ये हमने, तो आप कहेंगे सर ये तो दोनों हमने अलग अलग चीजें पढ़ी थी, एक्सेलरेटर और मल्टीप्लायर अलग अलग पढ़ी थी, ये तो इनके दरमियान में इंटरेक्शन की क्या बातें कर रहे हैं? तो भाई हमने दोनों चीजें अलग अलग हैं, लेकिन दोनों के अंदर जो वेरिएबल्स हैं वो तो सेम है, सेम है कि नहीं है? इसमें भी देखें इन्वेस्टमेंट, इसमें भी इनकम, इसमें भी इनकम, इसमें भी इन्वेस्टमेंट, तो जो वेरिएबल्स जो फैक्टर्स हैं जिसको हम दोनों प्रिंसिपल्स के अंदर डिस्कस कर रहे हैं वो तो कहीं ना कहीं हमें मिलते जुलते लगते हैं। तो इकोनॉमिस्ट भाइयों ने कहा, इकोनॉमिस्ट भाइयों ने देखा, उन्होंने कहा जी कि ये जो दो हमने मल्टीप्लायर और एक्सेलरेटर देखे थे, इनसे इकोनॉमी के ऊपर ओवरऑल क्या फर्क पड़ता है, आपकी नेशनल इनकम के अंदर, आपकी नेशनल इन्वेस्टमेंट के ऊपर ओवरऑल इन दोनों को मिला के क्या फर्क पड़ता है, तो उन्होंने उसकी डिस्कशन करने की कोशिश की। अभी हमने उस बारे में डिस्कस करना। उन्होंने कहा जी कि अगर आप देखिए कि हम इंटरेक्ट करेंगे दोनों जो मल्टीप्लायर और एक्सीलेटर हैं, दोनों की वजह से, शायद एक्सेलरेटर की वजह से हमने क्या किया, कुछ इनकम बढ़ाई, इनकम बढ़ाने के लिए हमें कुछ इन्वेस्टमेंट बढ़ानी पड़ी, जब इन्वेस्टमेंट बढ़ाई तो वो इधर आ गई बात,
इन्वेस्टमेंट बढ़ाई तो उसकी वजह से कुछ इनकम बढ़ गई। फिर जब इनकम बढ़ी तो फिर दोबारा से उसके लिए कुछ इन्वेस्टमेंट बढ़ानी पड़ी। जब इन्वेस्टमेंट बढ़ी फिर दोबारा से वो इनकम के ऊपर इफेक्ट डाल दिया उसने। तो ये कुछ दोनों के दरमियान में कहीं ना कहीं कोई ना कोई रिलेशनशिप बनता हुआ नजर आ रहा है कि कोई एक फैक्टर चेंज हो। फॉर एग्जाम्पल हमने कहा कि इन्वेस्टमेंट कहीं से बाहर से आ गई, कोई हमारी इन्वेस्टमेंट बाहर से आ गई, कहीं से किसी वजह से कोई इन्वेस्टमेंट आ गई। अब वो जो इन्वेस्टमेंट आई उस इन्वेस्टमेंट ने हमारी नेशनल इनकम के अंदर इजाफा कर दिया। जब नेशनल इनकम के अंदर इजाफा होता है तो एक्सीलरेटर प्रिंसिपल क्या करता है, हमारी नेशनल इन्वेस्टमेंट के अंदर इजाफा करता है। तो जब ये नेशनल इन्वेस्टमेंट के अंदर यहां पे फर्क पड़ेगा तो फिर दोबारा से हम वी विल रिवर्ट बैक टू द सेम प्रोसेस और हमारा फिर इस तरह से मामला दोबारा से हिट करना शुरू कर देंगे। नजर आ रहा कि नहीं आ रहा इस चीज को कि दोनों मल्टीप्लायर और एक्सीलरेटर के दरमियान में दोनों में से नेशनल इनकम के अंदर अगर कोई चेंज आती है तो तब भी एक प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, और नेशनल इन्वेस्टमेंट के अंदर कोई चेंज आती है तो तब भी एक प्रोसेस दोनों के दरमियान में एक इंटरेक्शन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। ये जो मैं आप बात करने लगा ये आपने एग्जामिनर को नहीं कहनी लेकिन सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए हम इसको करते हैं ताकि हमारा जो मामलात हैं उसको हम किसी तरफ, अगर नेशनल इन्वेस्टमेंट इज इक्वल टू बीटा टाइम्स नेशनल इनकम तो फिर हम क्या कह सकते हैं कि अगर हम ये कह सकें कि आपकी जो नेशनल इनकम है, चेंज इन नेशनल इनकम, दिस इज बट के टाइम्स, सॉरी दिस इज बट के टाइम्स चेंज इन नेशनल इन्वेस्टमेंट, यही है। एग्जाम्पल है हमारा बीटा इज थ्री, बीटा इज इक्वल टू थ्री, के मल्टीप्लायर इज इक्वल टू टू, एंड देर इज एन इनिशियल चेंज इन इन्वेस्टमेंट ऑफ 50। इनिशियल चेंज इन इन्वेस्टमेंट हुई 50 की, तो वो कहा गया कि जी के आप बताइए उससे हमारा मल्टीप्लायर और एक्सीलेटर प्रिंसिपल के अंदर क्या इफेक्ट आएगा। तो हमने देखा इनिशियल चेंज इन इन्वेस्टमेंट 50 की आई, 50 का मतलब क्या हुआ, चेंज इन इन्वेस्टमेंट वाज 50 एंड आवर मल्टीप्लायर इफेक्ट वाज 2। व्हाट इज आवर चेंज इन इनकम इस बेस के ऊपर, इस बेस के ऊपर चेंज इन इनकम कितना होगा, चेंज इन इनकम वाज 100। एंड व्हाट इज बीटा, बीटा इज 3, बीटा इज 3, देन Change in investment, how much change in investment? This accelerator will cause a change in investment of 300. And this change in investment then again create this multiplier to effect, then 200, then 3 is equal to 600. Again, this change in investment will cause 1200, 3600. सिर्फ तीन साइकिल के अंदर जो चेंज इन इन्वेस्टमेंट थी मल्टीप्लायर के इफेक्ट की वजह से, जो इनिशियल चेंज इन इन्वेस्टमेंट थी वो तीन साइकिल्स के अंदर ही हम देख रहे हैं एकदम से वो चेंज इन इन्वेस्टमेंट 3600 पर शिफ्ट हो चुकी है। ऐसा ही है, जी समझ आ रही है। तो मल्टीप्लायर और एक्सेलरेटर के प्रिंसिपल की वजह से
के इंटरेक्शन की वजह से हमारे सामने एक अचानक से एक बहुत रैपिड चेंज आना शुरू हो जाती है। और फिर अगर इस स्टेज के ऊपर, फॉर एग्जांपल, इस स्टेज के ऊपर हमारी इन्वेस्टमेंट में कोई कमी आ जाती है, कोई रीजन अदर फैक्टर्स को इफेक्ट कर देते हैं और हमारी इन्वेस्टमेंट, चेंज इन इन्वेस्टमेंट में जरूरत नहीं रहती या हम चेंज इन इन्वेस्टमेंट कर नहीं पाते अदर फैक्टर्स की वजह से, कोई जंग हो गई, कोई आपके नेचुरल डिजास्टर हो गया, कोई आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी के अंदर कोई और प्रॉब्लम्स हो गई, आप ये इन्वेस्टमेंट ना कर पाए तो क्या होगा? आपकी इन्वेस्टमेंट एकदम गिर गई, फिर दोबारा से 50 पे आ गई। फॉर एग्जाम्पल 50 पे आई, 2 होगा 100, 300। तो आपका जो नेशनल इन्वेस्टमेंट थी जो 3600 पे थी पिछले साल में या पिछले साइकिल के ऊपर, वो ड्रॉप होके 50 पे चली गई। तो वेरिएशन देखें, नेशनल इनकम किधर चली गई? जो पिछले साल की नेशनल इनकम थी, चेंज इन नेशनल इनकम, वो किधर गई? वो 100 पे चली गई। नजर आ रहा कि नहीं आ रहा? क्या हुआ, क्या था कि हमारी साइकिल को एकदम से फर्क, ब्रेक लग गई, हम इन्वेस्टमेंट उतनी ना कर सके, हमारे इन्वेस्टमेंट, चेंज इन इन्वेस्टमेंट में फर्क आ गया। चेंज इन इन्वेस्टमेंट में फर्क आया तो चेंज इन इनकम के अंदर भी आपके फर्क आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? तो उसको, दोनों को कंपेयर करें, पिछले साइकिल और इस साइकिल को, बहुत ज्यादा डेविएशन है, बहुत ज्यादा एकदम से ड्रॉप भी आती है एक्सेलरेटर की और मल्टीप्लायर की इंटरेक्शन के अंदर, एकदम से तेजी से ऊपर भी चला जाता है और एकदम से ड्रॉप भी आती है। इसकी वजह से ही इकोनॉमिस्ट भाई कहते हैं कि ये जो आपका इंटरेक्शन और ये जो मल्टीप्लायर और एक्सेलरेटर की आपस की जो जुगलबंदी है, आपस की ये जो मामलात हैं, इसकी वजह से इकोनॉमी के अंदर साइक्लिक मूवमेंट होती है। इकोनॉमी के अंदर साइक्लिक मूवमेंट होती है। साइक्लिक मूवमेंट का मतलब क्या है कि आपकी कभी नेशनल इनकम बहुत ज्यादा अच्छी जानी शुरू होती है, फिर एकदम से नीचे आ जाती है, फिर अच्छी जाती है, फिर नीचे आ जाती है। तो ये साइक्लिक मूवमेंट है आपकी नेशनल इनकम के अंदर, स्टेबल मूवमेंट नहीं है। आप स्टेबल इस तरह से एक लाइन के अंदर मूव नहीं कर रहे होते आपकी नेशनल इनकम। क्यों? क्योंकि आपका नेशनल इनकम के अंदर मल्टीप्लायर और एक्सेलरेटर का इंटरेक्शन होता है, जिसकी वजह से आपकी मूवमेंट, इकोनॉमी की मूवमेंट वेरी करती हैं, स्टेबल नहीं होती। इसकी वजह से बहुत ज़्यादा तेजी के साथ ऊपर जाना शुरू कर देती हैं, कभी बहुत ज़्यादा तेजी के साथ नीचे आना शुरू हो जाती हैं। यहाँ पे ये बातें हमें समझाने की कोशिश की गई है। लेट्स सी कि यहाँ पे क्या क्या आ गया। वी नाउ इंट्रोड्यूस्ड दिस अप्लाइंग टू दिस टू वाइडर इकोनॉमी। क्या कह रहे हैं, व्हाट दिस टेल अस हाउ स्मॉल चेंजेस इन द इकोनॉमी कैन हैव नॉक ऑन इफेक्ट थ्रू आउट द रेस्ट ऑफ द इकोनॉमी। इफ द इकोनॉमी इज एक्सपेंडिंग, बढ़ रही है, suppose that output is growing. Output is growing का मतलब क्या है? Change in income is increasing. This induces investment. Investment में इजाफे का बायस करेगी. Change in income increases, induces investment. Accelerator principle की जाते हैं. The new investment gives further rise to output through the multiplier effect. New investment 300. यहाँ पे हमने क्या किया, ये 300 था, आना था मेरा ख्याल है, चेंज इन इन्वेस्टमेंट फिर 600 हो जाता है और एकदम से तेजी के साथ बढ़ जाते हैं। बहरहाल, न्यू इन्वेस्टमेंट गिव फर्दर राइज टू आउटपुट थ्रू द मल्टीप्लायर इफेक्ट। दिस मीन दैट द रेट ऑफ ग्रोथ ऑफ आउटपुट विल बी सेल्फ सस्टेनिंग। रेट ऑफ ग्रोथ ऑफ आउटपुट विल बी सेल्फ सस्टेनिंग, बढ़ता जाएगा। हाउएवर द रेट ऑफ ग्रोथ विल इवेंचुअली मीट ए पॉइंट वेयर जीएनपी कैन नो लॉन्गर कीप इट। This is the case, the level of desired output will soon exceed the production capability of the economy. Consequently, the rate of investment in the economy
will have to decrease as some would no longer want to commit resources when there will not be demand to meet it. We have seen how when the output slows, the output kam hogi, there is sharp scaling back of investment that is undertaken. With the scaling back of investment, we are likely to have sharp fall in output due to the reverse effect of the multiplier. This effect will then be accelerated again, causing output in the economy to drop significantly. उसी को उन्होंने कहा business cycle के वजह से. The basic chain of event above describe the theory behind business cycle. Business cycle, the recurring fluctuation of output that an economy experiences over a long period of time. जी यहाँ पर हमारा एक्सीलरेटर और मल्टीप्लायर के मामला कंप्लीट हो जाते हैं. नाउ वी वांट टू सी आवर इकोनॉमिक ग्रोथ एंड सी इकोनॉमिक साइकिल. अच्छा एग्जामिनर आईकैप का एग्जामिनर मल्टीप्लायर एक्सीलरेटर को बड़ा प्यार करता है कहीं ना कहीं. हर जो आपका अटेम्प्ट है उसके अंदर इसको जरूर टच कर लेता है, चाहे वो एमसीक्यूज में करे या कहीं पे क्वेश्चन में करे, लेकिन इसको टच जरूर कर लेता है. ठीक है जी, तो इसको जरा थोड़ा सा हमें मल्टीप्लायर और एक्सीलेटर प्रिंसिपल की अंडरस्टैंडिंग हमारी बेहतर हो जानी चाहिए. कोई इशू तो नहीं है मल्टीप्लायर एक्सीलेटर के प्रिंसिपल के अंदर? नहीं, कोई इशू नहीं लग रहा. चलें ग्रेट. पेज 214 निमरा क्या कह रही है जी? पेज 214 पे क्या जी? दो सौ सत्ताईस है जी. सर जी निम्रा, क्या इसमें क्या क्वेश्चन है जी? बेसिकली जो हमारा कॉन्सेप्ट था पेज इस चैप्टर के स्टार्ट के अंदर, उसने बिल्ड अप किया जो हमारा कंजम्पशन का, इन्वेस्टमेंट का और सेविंग्स का जो हमारे कॉन्सेप्ट थे, उन सभी कॉन्सेप्ट्स को इसने यहाँ पे डिस्कस किया. और जो ये ब्लैक लाइन हमारी ये नजर आ रही है, ये हमारी क्यू नॉट, ये क्यू स्टार जो नजर आ रहा है, दिस इज आवर फुल एम्प्लॉयमेंट, दिस इज आवर फुल यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज. इसको इस तरीके के साथ उसने रिप्रेजेंट किया. क्लियर है? क्योंकि जीएनपी आपकी फुल एम्प्लॉयमेंट ऑफ रिसोर्सेज से आगे नहीं जा सकेगी. यहां पे उसने ये जो दोनों ग्राफ हैं, दोनों ग्राफ के अंदर उसने क्या किया हुआ है, एक में उसने आपको कंजम्पशन का कर्व दिखाया हुआ है और दूसरे में उसने आपको सेविंग्स का कर्व दिखाया हुआ है. ये हमने डिस्कस किया था कि नहीं, कंजम्पशन और सेविंग, और कंजम्पशन और सेविंग सी प्लस एस इज इक्वल टू वाई, y इज इक्वल टू सी प्लस एस. याद है निम्रा? याद है? तो ये वही ग्राफ हैं दोनों, कंजम्पशन और सेविंग का ग्राफ है, कोई इसके अंदर नई बात नहीं, सवाय इसके कि ये जो उन्होंने काली लाइन यहां पे लगा दी, ये काली लाइन का कोई और मकसद नहीं है सवाय इसके कि जनाब ये हमारी फुल एम्प्लॉयमेंट ऑफ रिसोर्सेज इधर होती है, यहां पे हमारे रिसोर्सेज फुल एम्प्लॉयमेंट रिसोर्सेज फुल यूटिलाइज हैं. उसको आप किताब से पढ़ेंगे बाकी चीजों को. वी नो दैट कंजम्पशन एंड सेविंग्स आर क्लोजली लिंक्ड एंड दिस इज शोन बाय द लेंथ ऑफ द एरोज बिलोंग बीइंग इक्वल टू, शो दैट व्हेन कंजम्पशन इज बिलो द 45 डिग्री लाइन
that amount is saving. And also the equilibrium point A occurring at the same level of output. The Q naught band represents the level of potential GNP in the economy. Potential GNP. That is, potential ka matlab kya hai? Ki jitni uske andar salahiyat hai, full employment. This is more or less same concept as the LRS, LRAS, long run aggregate supply. Long run aggregate supply mein hum kya kehte the? Ki wo full employment ke upar hi hota hai, long run aggregate. Short run ko to humne do concept padhe, ki wo yahan to is tarah ka aata hai, yahan phir is tarah ka aata hai. Lekin long run mein humne dekha tha ki wo full employment ke andar hi hota hai. Microeconomic equilibrium. Ji Nimra, clear hai iska? ये देखें, this shows how the graphs of the two are effectively mirrored image and together add up to equal 45 degree line. Together हमने कहा था वो 45 degree line को मिलके. Clear है? चलें, great. अच्छा जी, next जो discussion हम देखना चाह रहे हैं इसी से relevant हमारे उसमें economic cycle की discussion. तो इकोनॉमी के अंदर व्हाट द बेसिक ऑब्जेक्टिव व्हाट द अदर ऑब्जेक्टिव दैट इकोनॉमी शुड ट्राई टू अचीव इज द ग्रोथ. हमने ये देखा था कि ग्रोथ का भी ऑब्जेक्टिव वो अचीव करना चाहते हैं और उसके अंदर हमें डिफरेंट मसाइल और डिफरेंट बातें हमने देखनी है. अब वो ग्रोथ कैसे आइडेंटिफाई होती है? अच्छा जी, हम इकोनॉमी के अंदर मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर एक टॉपिक था हमारा ग्रोथ. आप क्या करना चाहते हैं? आप ये चाहते हैं यार हमारी इकोनॉमी सिर्फ अगर लाख रुपए हम या एक लाख मिलियन या जीडीपी हमारी जीएनपी 100 ट्रिलियन की है तो वो सिर्फ 100 ट्रिलियन पे ना रहे, हमारी जीडीपी ग्रो करे. यही चाहेंगे ना, रियल जीडीपी हमारी ग्रो कर रही हो. हमारा जो ग्रो करने की जरूरत क्यों है कि जनाब जो हमारे पॉपुलेशन है उसकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बेहतर हो सके. इकोनॉमी के अंदर जो नेशन है वो चीज इस चीज को जरूर देख रही होती है कि जी कि ग्रोथ हो, ग्रोथ से हमारी नेशन की जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो बेहतर हो रहा होगा. उसके पास पहले अगर पिछले साल 1 लाख रुपया था तो इस दफा 1 लाख 10 हजार हो, 1 लाख 20 हजार हो, ताकि वो अपनी इन्फ्लेशन को भी कैटर फॉर कर सके और अपनी जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को उसको बढ़ा भी सके. यही चाह रहे होंगे ना, ग्रोथ हमारा ऑब्जेक्टिव है मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर, इट्स एन ऑब्जेक्टिव. और हम इकोनॉमिक्स में इसको कहते क्या हैं? इकोनॉमिक ग्रोथ इज is a long-term expansion of country's production potential. Economic growth is a long-term expansion of country's production potential.
एडवांटेज ऑफ ग्रोथ क्या है? एडवांटेज ऑफ ग्रोथ है जहां हायर लिविंग स्टैंडर्ड, एडवांटेजेस then employment effect जो आपकी स्पेयर कैपेसिटी है इकोनॉमी के अंदर वो आप यूटिलाइज कर सकेंगे एंड देन फिस्कल बेनिफिट। फिस्कल बेनिफिट का मतलब क्या है? फिस्कल पॉलिसी हमने देखा था कि टैक्स और गवर्नमेंट स्पेंडिंग की जो पॉलिसी थी, तो अगर इकोनॉमी ग्रो कर रही होगी तो गवर्नमेंट को भी टैक्स मिलेगा ज्यादा, गवर्नमेंट के पास रिसोर्सेज आ सकेंगे और गवर्नमेंट अच्छी जगह पे स्पेंडिंग भी कर सकेगी, आपकी एजुकेशन में, हेल्थ में, डिफेंस पे, कहीं पे अच्छी चीजों पे स्पेंडिंग भी कर सकेगी। तो ये एडवांटेजेस हमें नजर आते हैं, दीज आर ग्रोथ के एडवांटेजेस। देन आर देयर सम डिसएडवांटेजेस? जी सर, डिसएडवांटेजेस भी हैं, ग्रोथ के डिसएडवांटेजेस भी हैं। वो क्या है जी? डिसएडवांटेजेस एनवायरमेंटल कंसर्न, कि जब आप अपनी रिसोर्सेज को ज्यादा यूटिलाइज करना शुरू कर देते हैं तो आपकी जो माहौलियाती तब्दीलियां वो इम्पैक्ट डालती हैं आपके एनवायरमेंट के ऊपर। देन ग्रोथ में एक और चीज जो खराबी का बायस बन सकती है, अगर आपकी इनइक्वालिटी बिटवीन मासेस, लोगों के दरमियान में, रिच एंड पुअर, ये अगर इसके दरमियान में गैप ज्यादा था तो इकोनॉमिक ग्रोथ विल फेवर द रिच साइड मोर, और आपकी जो गैप है अमीर अमीर तर, गरीब गरीब तर, वो वाला गैप आपके सामने इकोनॉमी के अंदर नजर आना शुरू हो जाएगा। इनइक्वालिटी अगर पहले से एग्जिस्ट कर रही है तो ग्रोथ के साथ इनइक्वालिटी ज्यादा एक्सपेंड करेगी। फिर नेक्स्ट डिसएडवांटेज इन्फ्लेशन, जब आपकी इकोनॉमी ग्रोथ की प्रॉब्लम में होती, ग्रोथ के फेज के अंदर होती है, तो देर इज ऑलवेज ए चांस जब लोगों के पास पैसे ज्यादा हों और इकोनॉमी में प्रोडक्शन कम हुई हो, तो मोर मनी चेजिंग लेस प्रोडक्ट्स विल कॉज अ इन्फ्लेशन रिस्क। एक इन्फ्लेशन रिस्क होगा, इन्फ्लेशन रिस्क। इन्फ्लेशन रिस्क क्या है कि ग्रोथ के साथ क्या हो रहा है, हमारी एग्रीगेट डिमांड बढ़ रही है, लेकिन साथ में क्या हम अपनी जो एग्रीगेट सप्लाई है उसको भी एडजस्ट कर पा रहे हैं? अगर सिर्फ और सिर्फ एग्रीगेट डिमांड बढ़े, जैसे हमने यहां देखा था, दिस इज एग्रीगेट सप्लाई, एग्रीगेट डिमांड यहां पे थी तो आपकी प्राइसेस इधर थी। एग्रीगेट डिमांड अगर आपकी नेशनल इनकम में इजाफा हुआ, ग्रोथ कर गई, तो आपकी प्राइसेस, इन्फ्लेशन लेवल देखें कहां पे चला गया एग्रीगेट डिमांड के साथ। तो अगर आपकी इकोनॉमी के अंदर कोई स्पेयर कैपेसिटी हो तो फिर तो आप एग्रीगेट डिमांड बढ़ाने से बहुत ज्यादा फर्क नहीं होगा, लेकिन इकोनॉमी के अंदर स्पेयर कैपेसिटी ना हो और कैपेसिटी फुल एम्प्लॉयमेंट के नजदीक नजदीक पहुंचना शुरू हो जाए, आपकी एग्रीगेट सप्लाई कर्व इन इलास्टिक होना शुरू हो जाए, तो फिर आपकी एग्रीगेट डिमांड इन्फ्लेशन का रिस्क क्रिएट कर देती है। एंड देन नेक्स्ट डिसएडवांटेज वर्किंग आवर, जैसे हम चाइना में स्पेशली देखते हैं वर्किंग आवर, कि चाइना की इकोनॉमी ओवर लास्ट 2-3 डिकेड्स एक ग्रोइंग इकोनॉमी है, ग्रोथ की इकोनॉमी है,
हर साल उनका 8% 10% जीडीपी जीएनपी ग्रो कर रहा है। अब उसकी वजह से क्या हो रहा है, जो चाइना की पॉपुलेशन है उसको ये डिसएडवांटेजेस फेस करने पड़ रहे हैं। एनवायरमेंटल कंसर्न भी है, इनइक्वालिटी का इशू भी है, इन्फ्लेशन का प्रॉब्लम भी है, वर्किंग आवर्स का भी इशू है कि वहां पे ही आपको 12-12 घंटे 24-24 घंटे आपसे काम करवाते हैं और आपकी सोशल लाइफ जो है वो प्रॉब्लम में आ जाती है। तो इस वजह से डिसएडवांटेजेस हमें ग्रोथ के नजर आते हैं। एक किताब में ये वर्ड यूज करता है पॉवर्टी, और पॉवर्टी के लिए वो कहता है एब्सोल्यूट पॉवर्टी, एंड रिलेटिव पॉवर्टी। एब्सोल्यूट पॉवर्टी क्या है जी, एब्सोल्यूट में पिछले साल और इस साल, पिछले साल आपकी इनकम थी फॉर एग्जांपल 10,000 और इस साल इनकम हो गई 20,000, तो ये जो कंपैरिजन है दिस कंपैरिजन इज ऑन द फेस ऑफ इट, जो मार्केट वैल्यू की हमने डिस्कशन की थी और रियल और नॉमिनल वैल्यूज की हमारी डिस्कशन थी कि ऑन द फेस ऑफ इट पिछले साल आपकी इकोनॉमी आपकी जो इनकम थी वो 10,000 थी और इस साल आपकी इनकम 20,000 हो गई। तो ऑन द फेस ऑफ इट आप रियल एब्सोल्यूट टर्म्स के अंदर जब डिस्कशन कर रहे हैं, नॉमिनल वैल्यूज की डिस्कशन कर रहे हैं। और रिलेटिव पॉवर्टी क्या है, रिलेटिव पॉवर्टी है कि किसी रेफरेंस के साथ पिछले साल आपकी इनकम थी 10,000, इस साल आपकी इनकम हो गई 20,000, बट लास्ट ईयर पेट्रोल प्राइस वाज ₹50 पर लीटर एंड दिस ईयर पेट्रोल प्राइस इज ₹150 फॉर एग्जांपल पर लीटर। अब कहने को तो आपकी प्राइस, आपकी जो इनकम है वो डबल हो गई है, लेकिन उस इनकम की परचेजिंग पावर जो है वो कम हुई है कि 50 से 153 टाइम्स हो चुकी हुई है वो एज रेफरेंस जो हम प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं उसकी प्राइस 3 टाइम हो चुकी हुई है। तो आपकी परचेजिंग पावर कम हो गई है, रिलेटिवली यू गॉट मोर पुअर देन द लास्ट ईयर, अंडरस्टैंड के नहीं साइकिल स्टैंड। एब्सोल्यूट टर्म के अंदर एब्सोल्यूट पॉवर्टी क्या है, एब्सोल्यूट पॉवर्टी के अंदर डिस्कशन हमारी है कि नॉमिनल वैल्यू जो उसकी सामने सामने एब्सोल्यूट टर्म के अंदर बातें हैं उसको हम देख रहे हैं। और रिलेटिव क्या है, किसी के साथ रिलेशन बना के देख रहे हैं, किसी और मामले के साथ मिला के देख रहे हैं। जनाब ये आप देखिए इसमें क्या सिचुएशन बनती है, तो नेशनल लेवल के ऊपर क्या है कि आपकी जो पर कैपिटा इनकम है, पर कैपिटा इनकम, क्योंकि हमने देखा था पर कैपिटा इनकम पर पॉपुलेशन पर पर्सन जो हमारी नेशनल इनकम जब डिवाइड करते हैं तो वो पर कैपिटा इनकम है। तो पर कैपिटा इनकम कंपेयर करते हैं इंटरनेशनली और उस पे एक रिलेटिव पॉवर्टी फिगर बना देते हैं कि इस पर फॉर एग्जांपल $100 पर डे से जो कम कंट्रीज पर मंथ से कम कंट्रीज के अंदर पर कैपिटा इनकम है उनको हम समझते हैं कि ये गरीब मुल्क है, रिलेटिव पॉवर्टी। तो रिलेटिव पॉवर्टी का कॉन्सेप्ट एक किताब के अंदर आएगा, वो आपने उस अंदाज से पढ़ना है। अभी आज के दिन हम यहाँ पे कंप्लीट देख लेते हैं
और इसको कंक्लूड करते हैं। इकोनॉमिक ग्रोथ क्या है जी? इकोनॉमिक ग्रोथ इज लॉन्ग टर्म एक्सपेंशन ऑफ कंट्रीज प्रोडक्शन पोटेंशियल। ऑब्जेक्टिव ऑफ ग्रोथ क्या है जी? हायर लिविंग स्टैंडर्ड्स, एम्प्लॉयमेंट इफेक्ट विद इकोनॉमिक ग्रोथ क्वेश्चन एंड इकोनॉमी इंक्रीजेज एंड देयरफॉर देयर इज मोर अपॉर्चुनिटी फॉर एम्प्लॉयमेंट और फिजिकल बेनिफिट। हायर ग्रोथ फ्रॉम इंडिविजुअल विल इंक्रीज अमाउंट ऑफ टैक्सेस दे पे, दिस गिव गवर्नमेंट बेटर अपॉर्चुनिटी टू मीट द ऑब्जेक्टिव। डिसएडवांटेजेस क्या है? एनवायरमेंटल कंसर्न, इनइक्वालिटी, इन्फ्लेशन रिस्क, वर्किंग कार। देन बिजनेस साइकिल, बिजनेस साइकिल को इंशाल्लाह हम कल पढ़ लेते हैं क्योंकि बिजनेस साइकिल के अंदर उसने हमें डिस्कस किया हुआ है। पास्ट पेपर्स के अंदर भी वो काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन इसके ऊपर पूछ चुका हुआ है। आज के दिन के लिए इतना ही जी, अल्लाह हाफिज़।